अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप सब लोग। आज की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ मैं हूं मोहम्मद हारिस। देखते हैं कितना काम हमारा कंप्लीट हो चुका है। आज काफ़ी दिनों बाद मेरा यहां चक्कर लगा है। बाहर की जो एक दीवार है इसका प्लस्तर वगैरह झाड़ दिया गया और उसको प्लस्तर किया जा रहा है। अंदर से प्लस्तर हो रही है। अंदर चले जाएं तो ये नीचे वाला फ्लोर है जिसका ये बेड वगैरह जो टाइल लगाने के लिए जो बेस तैयार की जाती है वो मुकम्मल हो चुकी है। और इस तरफ अगर हम आएँ तो ये हमारा चूँकि सामने एक किचन है, यहाँ हम किचन दे रहे हैं। इसकी स्लैब जो है वो डाल दी है। इसका भी नीचे फर्श का जो बेड वगैरह डाल दिया गया है। ठीक है। और अगर हम इस कमरे में आ जाए तो यहाँ की जो टाइल है वो लग चुकी है। ये थोड़ी सी एंट्रेंस भी रहती है, इसके अलावा ये इसकी टाइल लग चुकी है। और इस वॉशरूम में ये जो वेंटिस की स्लैब थी, ये मैंने पिछली वीडियो में बताया था, काफ़ी ऊपर हाइट पे लगी थी। इनको हमने नीचे किया है। ये अब इसको 25 इंच पर हम लेकर आए हैं। तो इसमें पहले बीच में एक जो जहाँ पे ईंटें बनी हैं यहाँ पे कोई सुराख भी नहीं छोड़ा हुआ था। तो अब ये सुराख वगैरह छोड़ दिया है ताकि सीवरेज और पानी का जो है, जो भी हमने टैप वगैरह लगने वो आ जाए यहाँ पर। ये प्लस्तर होने वाला बाकी है। इस तरफ टाइल लग गई है इस कमरे में, और इस कमरे में टाइल अभी लग रही है। टाइल अभी लग रही है। इस वॉशरूम में अभी फ़िलहाल कोई काम नहीं हुआ। पहले ही कमरों की टाइल लगेगी तो फिर हम वॉशरूम से टाइल स्टार्ट करेंगे। ये जो चीज़ है ना, ये जो स्पेसर है, ये टाइल का जो है ना वो लेवल उसको बरकरार रखने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए, ताकि टाइल जो है वो ऊपर नीचे ना हो। तो ये नीचे का काम है। ऊपर का मेरे ख्याल में काम कंप्लीट हो चुका है। टाइल वगैरह का काम अभी रहता है। पर चले जाएं तो बाकी सारा प्लस्तर वगैरह का सारा काम जो है वो कंप्लीट हो चुका है। ऊपर सिर्फ टाइल वर्क रहता है। ये एक ही कमरे की टाइल लगी थी, अभी मज़ीद यहाँ नहीं काम किया। उसकी कुछ रीज़न थी जो मैं आपको किसी और वीडियो में बताऊँगा। यहाँ भी वेंटी जो थी वो पहले ऊपर थी, उसको हम नीचे ले आए हैं। उसकी वेंटी की स्लैब है। तो आजकल ये नया ट्रेंड भी आ गया कि स्लैब डालने की ज़रूरत नहीं होती। जो लोहे के एंगल होते हैं ना, पहले टाइल्स वगैरह लग जाती हैं सारी की सारी वॉशरूम्स में, उसके बाहर जो है ये स्लैब नहीं डलती। इसकी जगह एक जो लोहे का जो एंगल है ना वो नीचे लगाए जाते हैं, उसके ऊपर जो है मार्बल फिट किया जाता है, जो कि मेरे ख्याल में एक अच्छा तरीका है और साफ़ सुथरा तरीका है। और जो अगला मेरा काम है इंशाल्लाह, वहाँ पर हम ये स्लैब्स नहीं डालेंगे। उसका एक फ़ायदा ये भी होता है कि आपकी जो ये वॉशरूम की जो टाइल्स हैं वो बड़ी नीट क्लीन लग जाती हैं। यानी कि पहले वॉल्स की जब टाइल लग जाती हैं तो उसके बाद हम ये वेंटी का जो एंगल वगैरह इंस्टॉल करते हैं रॉवल बोर्ड से। मज़ीद यहाँ पे कोई काम नहीं हुआ। ये मैं ऑलरेडी आपको अपडेट कर चुका हूँ। अब फ़िलहाल बस हमारा टाइल वर्क ही ज़्यादा रहता है। ये स्लैब वगैरह जो है इस किचन की भी डल चुकी है। ये इसका जो सिंक बाउल है वो आ चुका है। यहाँ पर हमने ये चूल्हे के लिए जगह भी छोड़ दी हुई है। ये बाद में जो है ना, अगर हम इसको पूरे स्लैब डाल देते जगह छोड़े बगैर, तो बाद में इसका कटिंग करना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए पहले ही इसको छोड़ दिया जाता है ताकि आसानी रहे काम करने में और बार बार तोड़ फोड़ का काम ना हो। बस जी यही आपकी अपडेट है। बाकी हमारा काम कंप्लीट है। टाइल वर्क रहता है जो और कोई इंशाल्लाह 10 दिनों में कंप्लीट हो जाएगा। इस तरह ये स्टेयर्स का मार्बल और ये स्लैब्स के मार्बल वगैरह ये भी ऑर्डर कर दिए। अब मेन जो इस का काम चल रहा है वो सिर्फ और सिर्फ टाइल वर्क ही है। इसके अलावा और कोई नहीं, बस छोटे मोटे और काम रहते हैं।